नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आदि दुनिया के इस कार्यक्रम में। दोस्तों, किसको नहीं पसंद कि वो सुंदर दिखे, चाहे वो बच्चा हो, बड़ा हो, महिला हो या फिर मर्द। हर बंदा चाहता है, हर इंसान चाहता है कि वो खूबसूरत दिखे। लेकिन जिंदगी में कभी कभी ऐसे लम्हे आते हैं, कभी कभी ऐसे जिंदगी में मोड़ आते हैं और हम कभी हादसों का शिकार हो जाते हैं, जिनकी वजह से हमारी सुंदरता, हमारी कहीं ना कहीं उसके ऊपर प्रॉब्लम आती है। हम लोग दांतों से हम लोगों को प्रॉब्लम आती है, या फेस पे किसी और जगह पे या शरीर के किसी और अंग पे भी हमें दिक्कत आ सकती है। तो इसी के ऊपर हम लोग कैसे उसके ऊपर ठीक करें उन सब चीज़ों को, उसी पर बात करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है डॉक्टर कमलेश कोठारी को। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। थैंक यू। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसी चीज के ऊपर बात करना चाह रहे हैं जो कि शायद बहुत कम इंडिया में देखी गई है, नई है और बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं, लेकिन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो चीज है 3D प्रिंटिंग। हाँ दोस्तों, तो मैं इसी से शुरुआत करूंगी और सबसे पहले क्वेश्चन पूछना चाहूंगी डॉक्टर साहब की, ये 3D प्रिंटिंग क्या है? 3D प्रिंटिंग एक नई टेक्नोलॉजी है। जैसे आपके घर में एक प्रिंटर होता है जी, जिसको हम बोलते हैं 2D प्रिंटर। अच्छा। आपने घर में एक डॉक्यूमेंट बनाया हो या आपके पास कोई जेपेग की कोई फाइल हो जिसमें फोटोग्राफ हो और आपने उसका कलर प्रिंट आउट लिया, तो बेसिकली वो जो प्रिंट आउट निकलता है वो 2 डायमेंशनल होता है, क्योंकि उसमें सिर्फ लेंथ और ब्रेड्थ होती है। आप सिर्फ उसको एक शीट की तरह होल्ड करते हैं। अच्छा। 3D प्रिंटिंग जो है एक तरह का प्रिंटर है जिससे आप 3 डायमेंशनल प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। अच्छा। माने उसमें लेंथ ब्रेड्थ तो होती है, आपका विड्थ भी होता है। अच्छा। तो आप एक ऑब्जेक्ट निकाल पाते हैं। तो बेसिकली 3D प्रिंटर से आप इस तरह से सिर्फ पेपर नहीं, पूरा पूरा एक ऑब्जेक्ट निकाल पाते हैं। और ये जो टेक्नोलॉजी जो है जी, बहुत क्षेत्र में इसका उपयोग है। सबसे ज्यादा उपयोग है ऑटोमोबाइल और एरोस्पेस में, उसके बाद है हेल्थ केयर मेडिसिन में, अच्छा, उसके बाद कंज्यूमर सेगमेंट में है, और ज्वेलरी में 3D प्रिंटिंग का बहुत बड़ा आज की तारीख में इस्तेमाल होता है इस टेक्नोलॉजी का। कहीं ना कहीं मतलब ये मेडिकल तक ही सीमित नहीं है, नहीं। ये और भी क्षेत्र है जहाँ पे इसका यूज किया जाता है। करेक्ट। मेडिकल में उसका इस टेक्नोलॉजी का 20% योगदान है। अदरवाइज ये टेक्नोलॉजी 80% अन्य फील्ड में यूज की जाती है। जैसे मैंने आपको बताया, ऑटोमोबाइल्स और ज्वेलरी में सबसे ज्यादा इसका उपयोग होता है। सर, जैसे आपने बताया कि इसका एक एक्सरे टाइप होता है, तो 2 डायमेंशनल पहले होता है, जैसे हम आप बता रहे थे अभी कि 2 डायमेंशनल में आप 2 तरह से देख सकते हो। 3 डायमेंशनल मतलब इसको ये बोला गया है क्योंकि वो 3 तरीके से आप उसको देख सकते हो। तो किस तरह की मशीन होती है जिससे वो प्रिंट निकलता है जहां पे आपको नुकसान हुआ है, अगर शरीर की बात करें तो? देखिए, पहले जब सीटी स्कैन नहीं थे, एक जमाना था सिर्फ एक्सरे से काम चलता था। किसी का फ्रैक्चर हो गया या मान लीजिए पैदाइशी कोई डिफेक्ट है बोन के अंदर, तो पहले एक्सरे लेते थे। एक्सरे के बेसिस पे जितनी भी लिमिटेड इंफॉर्मेशन मिलती थी, डॉक्टर्स उस समय, क्योंकि उतनी टेक्नोलॉजी अवेलेबल थी, अपना काम चलाते थे। फिर कुछ सालों पहले सीटी स्कैन आया जिसमें 3D स्कैन की व्यवस्था और सुविधा मिली अपने को। इसमें लिमिटेशन क्या है? आप भले ही सीटी स्कैन लेके 3D मॉडल, आप 3D स्कैन आप देख रहे हैं, पर अल्टीमेटली 3D स्कैन जो आप देख रहे हैं वो आप कंप्यूटर स्क्रीन पे देख रहे हैं। अच्छा। और कंप्यूटर स्क्रीन अल्टीमेटली आपको 2D विजन ही दे रहा है। और ह्यूमंस का जो है इंटरेक्शन अराउंड द एनवायरनमेंट हमेशा 3 डायमेंशन होता है। आप हर चीज को 3 डायमेंशन में देखते हैं और हम लोग वर्ल्ड को 3 डायमेंशन में ही समझते हैं। तो जब हम कोई भी सर्जरी की प्लानिंग करते हैं, सिर्फ 2 डायमेंशनल इंफॉर्मेशन लेके जब प्लानिंग करके एग्जीक्यूशन करते हैं, तब अपनी इंफॉर्मेशन कहीं ना कहीं लिमिटेड है। तो ये 3D प्रिंटर जो है, छोटे प्रिंटर मिलते हैं बाजार में जो आपका डेस्कटॉप साइज होता है, और बड़े प्रिंटर होते हैं बड़े बड़े इंडस्ट्रीज में जैसे लगाए जाते हैं, उतने बड़े प्रिंटर भी होते हैं। सो डिपेंडिंग हेल्थ केयर में आपको किस हद तक आपको इस टेक्नोलॉजी को यूज करना है, छोटे छोटे प्रिंटर जो आप ओटी के अंदर, हॉस्पिटल्स के अंदर भी लगा सकते हैं, जो मतलब लाख एक रुपए में प्रिंटर मिल जाते हैं। और बड़े बड़े प्रिंटर जो है कुछ एक करोड़ में चले जाते हैं वो प्रिंटर का दाम वगैरह, उससे आप पेशेंट की स्पेसिफिक हड्डी आप तैयार कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, कहीं ना कहीं ये कहना ठीक होगा कि जैसे आपने बोला कि इसमें गैस वर्क कम हो जाता है। Yes. डॉक्टर के लिए थोड़ा और सुविधा हो जाती है कि क्योंकि किसी भी चीज को जहां पे चोट लगी है, अगर हम उसको कैमरे में उसमें देख रहे हैं कि आप टीवी में देख रहे हैं, कंप्यूटर में देख रहे हैं, उसका देखना और हाथ में जब वो चीज आ जाए तो उसको कहीं ना कहीं वो सुविधा रहती होगी डॉक्टर को। देखिए, सबसे बड़ा एडवांटेज इसका ये है क्योंकि आपके पास 3 डायमेंशनल इंफॉर्मेशन है। जैसे ये एक पेशेंट का फ्रैक्चर है जी, 3 डायमेंशनल इंफॉर्मेशन आपके पास है और आप एग्जैक्टली देख सकते हैं कि फ्रैक्चर कहाँ हुआ था, अच्छा, फ्रैक्चर का साइज कितना है,
किस लोकेशन में कितना बड़ा फ्रैक्चर है, और उसके हिसाब से आप अपनी पूरी प्लानिंग ऑपरेशन थिएटर के बाहर कर सकते हैं। वरना हम लोग को ऑपरेशन थिएटर में जब हम लोग जाते हैं, काफी कुछ इन्फॉर्मेशन तो होती है हम लोग के पास, बट कई बार बहुत सारे सरप्राइजेस मिलते हैं। तो ऑपरेशन करते वक्त बहुत सारा समय व्यस्त हो जाता है। तो इतना समय वेस्ट नहीं करके पूरी प्लानिंग जब बाहर हो जाती है, तो जो ऑपरेशन मान लीजिए 4 घंटे का होता है, ये आप 2 घंटे में कंप्लीट कर पाते हैं। तो जब ऑपरेशन आधे समय में हो जाता है, तो पेशेंट की रिकवरी जल्दी हो जाती है और पेशेंट का कॉस्ट कम लगता है। पेशेंट हॉस्पिटल से जल्दी छुट्टी लेकर घर जा पाता है, और डॉक्टर जिसका समय काफी मूल्यवान है, और जो दूसरे पेशेंट को अगर वो टाइम दे पाता है डॉक्टर, तो एक सर्जरी जल्दी करके एक्यूरेटली वो सर्जरी करके दूसरे पेशेंट को भी देख पाते हैं। सो ये टाइम कम करता है और एक्यूरेसी को बढ़ाता है, और गैस वर्क नहीं रहता है इस टेक्नोलॉजी से। अच्छा दोस्तों, मैं बीच में आपको एक चीज बताना चाहूंगी कि डॉक्टर साहब, अभी आपने न्यूज में भी सुना होगा कि ममता बनर्जी के जो भतीजे हैं उनका एक एक्सीडेंट हुआ था, अभिषेक बनर्जी का। बहुत ही चर्चा में रहा वो, और उनका भी जो एक्सीडेंट के दौरान फेस खराब हो गया था। तो इस बात को भी मैं आपको बताना चाहूंगी कि डॉक्टर कमलेश ने ही वो सर्जरी को अंजाम दिया था। वो अभी ठीक है बिल्कुल भी, और जो ये आपको सर दिखा रहे हैं, स्ट्रक्चर दिखा रहे हैं, ये मेरे ख्याल से सर अभिषेक बनर्जी का है। तो सर उनके जो केस में प्रॉब्लम आई थी, उनको किस तरह की प्रॉब्लम आई थी कि जो आपने इस तरह से कहाँ उनको प्रॉब्लम्स आया था, ये बताइएगा प्लीज। उनकी जो मेजर प्रॉब्लम थी उनकी बाई आंख में है। अच्छा। लेफ्ट आई में, बाई आंख में ब्लंट इंजरी लगने के कारण बाई आंख के नीचे जो फ्लोर बोलते हैं जी, तो आंख जो है कहीं ना कहीं बैठी हुई अपना एक स्थान है आंख का। तो वो आंख एक जगह पे बैठा हुआ है, उसको हम लोग बोलते हैं ऑर्बिट। अच्छा। तो वो बहुत एक पतली पापड़ी की तरह पथरी, एक बहुत पतला स्ट्रक्चर होता है, बहुत पतला स्ट्रक्चर होता है। नेचर ने अपने बॉडी को इतना सुंदर तरीके से बनाया है, आंख को डैमेज नहीं हो, इसलिए वो पापड़ जितनी जो बोन होती है वो टूट जाती है, ताकि वो पूरा प्रेशर आंख के ऊपर नहीं गिर के बोन के ऊपर चला जाता है। अच्छा। तो अभिषेक बनर्जी का ही ये 3D प्रिंटेड मॉडल है। ये ईस्टर्न इंडिया में पहली बार हम लोगों ने ये टेक्नोलॉजी यूज की है। अच्छा। तो ये जो लेफ्ट साइड की जो आंख है, यहाँ आप देख पाएंगे एक होल है यहाँ पे। जी जी है, ये वाला होल जी। तो ये होल जो है यहाँ की जो हड्डी है फ्रैक्चर होके नीचे गिर गई थी। तो आंख जो है अंदर चली गई थी आंख, और आंख नीचे बैठ गई थी। इसके कारण उनको डबल विजन हो रहा था, और एक तो फंक्शनल प्रॉब्लम थी। फंक्शनल प्रॉब्लम ये थी कि वो सिंगल नहीं देख पा रहे, डबल दिख रही है चीजें। और वो ऐसे प्रोफेशन में है, किसी को भी दिक्कत होगी और वो पब्लिक फिगर है, फ्यूचर में बहुत बड़ा उनका अच्छा पॉलिटिकल करियर है। तो उनके लिए प्रॉपर विजन प्लस कॉस्मेटिकली उनको एक डे टू डे इंटरव्यूज देने हैं। कॉस्मेटिकली भी उनका जो है आंख का साइज, एक आंख नॉर्मल थी और एक आंख छोटी हो गई थी, इसको ठीक करना बहुत जरूरी था। और आंख जो है बहुत क्रिटिकल स्ट्रक्चर है जी। जब आप सर्जरी करते हैं, आप नहीं चाहते कि बार बार आंख की एरिया को आप मैनिपुलेट करें। तो हमने सोचा कि एक ऐसी टेक्नोलॉजी यूज करें जिसमें पूरी सर्जरी की प्लानिंग बाहर हो जाए। तो हम लोगों ने ये मॉडल तैयार किया। मॉडल में हूबहू जो उनका फ्रैक्चर था यहाँ हमने देखा। ऑपरेशन करने के 2-3 दिन पहले ही हमारे पास ये मॉडल आ गया था। अच्छा। तो सर्जरी प्लानिंग की, और एक टाइटेनियम की प्लेट, इसको टाइटेनियम मेश बोलते हैं। अच्छा। तो ये प्लेट जो है, इसका शेप देखिए, फ्लैट नहीं है, कर्व्ड है, थोड़ा काफी कर्व्ड है। ठीक है। और ये कर्व शेप बहुत, इसको बोलते हैं साइनोसाइडल कर्व, इसको एस शेप कर्व बोलते हैं। इसको ऑपरेशन थिएटर के अंदर ये कर्व को एस्टैब्लिश करने में कम से कम 1 घंटा लग जाता है। अच्छा। तो हमने ये जो कर्व जो है बाहर ही पूरा एस्टैब्लिश कर दिया था, और पूरी अडेप्टेशन एंड वेरिफिकेशन ऑफ द प्लेट एंड द मेश बाहर ही कर ली थी। अच्छा अच्छा। तो इससे हमारी सर्जिकल प्लानिंग एकदम एक्यूरेट थी। जो ऑपरेशन हम लोग की 12 मेंबर की टीम थी, 3 मेंबर हम लोग प्राइमरी सर्जन थे। जो ऑपरेशन हमने 3 घंटे में किया, या शायद 6 घंटे लग सकते थे उस ऑपरेशन में। ओके। तो सर ये जो आप बता रहे हैं, जो कर्व प्लेट है, ये कहीं ना कहीं वो जो आपने बताया कि आईज जो थी उनकी नीचे बैठ गई थी, तो उसका सपोर्ट सिस्टम बना। हाँ, ये कर्व प्लेट जो है आईज का सपोर्ट सिस्टम बन गया, और आई अपने लेवल पे आके वापस बैठ गई, और वापस अंदर नहीं गिरे, क्योंकि ये होल था। तो ये टाइटेनियम मेश उस होल को कवर कर चुकी है, जैसा आप देख रहे हैं, पूरा कवर हो चुका है। तो आई अभी नीचे नहीं जाएगी। जी जी। एक तरह से ये रिकंस्ट्रक्शन हुआ, ऑर्बिटल रिकंस्ट्रक्शन। तो फ्यूचर में अभी भी हो रहा है। ये जो टाइटेनियम मेश हमने रेडीमेड प्री कॉन्टोर करके बेंड किया था जी, आगे चलते ये टाइटेनियम मेश भी 3D प्रिंट हो जाएगी, ताकि शेप एकदम हूबहू एग्जैक्टली हो। और एक एडवांटेज इसमें ये है कि हम लोग राइट आई से कंपेयर कर सकते हैं। ऑपरेशन थिएटर में हम लोग राइट आई को वैसे खोलते नहीं है, सिर्फ लेफ्ट आई को ही हम लोग ऑपरेट करते हैं।
ये तो बहुत अच्छी टेक्निक है डॉक्टर साहब। और अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो आइज की बात करी, ये तो अभिषेक बैनर्जी उनकी बात हो गई। दांतों के लिए किस तरह से ये यूज होती है? अगर दांतों में किसी के एक्सीडेंट में या वैसे भी अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो क्या यही टेक्नोलॉजी ऐसे यूज हो सकती है उसमें? देखिए, दांत जो है जबड़े के अंदर होता है, तो कोई भी जबड़े का फ्रैक्चर होता है या जबड़े में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो वो दांत को अफेक्ट करता ही करता है। मेनली 3 चीजें हैं जो दांतों को अफेक्ट करती है जब जबड़ा अफेक्ट होता है। एक तो होता है रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट, जब जबड़ा वगैरह टूट जाता है। दूसरा है पैदाइशी, अगर जबड़ा आगे पीछे हो, जिसको हम लोग बोलते हैं डमी स्माइल, या रिवर्स बाइट बोलते हैं, जिसमें जबड़ा इस तरह से सामने आ जाता है। या फिर कोई जबड़े में ट्यूमर हो या कैंसर हो या सिस्ट हो। तो ये सब 3 टाइप के प्रॉब्लम्स है जहां पे जबड़ा अफेक्ट होने के कारण दांत का शेप भी अफेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे हम लोग 3D प्रिंट करके जबड़े का शेप हम लोग एस्टेब्लिश करके क्या प्लानिंग, कितनी सर्जरी करनी चाहिए, कितना मिलीमीटर आगे पीछे करना चाहिए, कैसे उसकी सेटिंग करनी चाहिए, प्लेट को ब्रेक बेंड करके वापस उसको जबड़े को किस पोजीशन में बिठाना चाहिए, हम लोग प्लान करके कॉस्मेटिकली जबड़े की सर्जरी इस तरह से कर सकते हैं कि फेस में कोई देख के नहीं बता पाया कि इनकी सर्जरी हुई थी। और सर्जरी के दौरान जो हम लोग स्कार्स या इंसिशन या जो सर्जरी का अप्रोच हम लोग बोलते हैं, पूरा माउथ के अंदर से करते हैं। इसमें क्या होता है, फेस के ऊपर एक भी दाग नहीं रहता है। इसको हम लोग मैक्सिलोफेशियल सर्जरी बोलते हैं, इसको बोलते हैं कॉस्मेटिक जॉ सर्जरी भी बोलते हैं। मतलब जो जैसा है वो बिल्कुल वैसा हो गया। एब्सोल्युटली, ताकि कोई आपको देख के नहीं, देखिए अगर यहाँ पे कोई सर्जरी करनी हो, यहाँ पे कोई सर्जरी करनी हो, स्कार भी है तो चलता है, क्योंकि आप सब समय को ढक के रखते हैं। बिल्कुल। बट फेस एक ऐसा इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है जहाँ पे आप नहीं चाहते कि कोई भी स्कार इसके ऊपर हो। इसके अलावा डेंटिस्ट्री में इसका बहुत बड़ा रोल है। डेंटिस्ट्री में इसको 15 साल से ये टेक्नोलॉजी यूज हो रही है। डेंटिस्ट्री में जब हम लोग आर्टिफिशियल दांत बनाते हैं, पहले हम लोग क्या करते थे, मोम को गला के उसको मेटल की कैप बना के उसके ऊपर सेरेमिक चढ़ाते थे। अभी क्या करते हैं, डायरेक्टली मेटल को 3D प्रिंट करके दांत को उसी के एक्यूरेट आकार में बनाते हैं और उसके ऊपर सेरेमिक चढ़ा के दांत का फिट, दांत का कलर, दांत का शेप हूबहू नेचुरल टीथ का रहता है। तो इसको बोलते हैं कॉस्मेटिक डेंटिस्ट्री या एस्थेटिक डेंटिस्ट्री। कोई भी पर्सन आपके दांत को देख के ये नहीं बता पाता है कि आपके दांत ओरिजिनल है या नकली है, क्योंकि इसकी फिटिंग इतनी परफेक्ट होती है। ओके। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे ये आप सारी टेक्नोलॉजी बता रहे हैं, एक प्रश्न जरूर मेरे जहन में उठ रहा है, मैं पूछना चाहूंगी कि ये कितनी कॉस्ट रखती होगी? जैसे आम आदमी है, मान लीजिए एक जो बड़े नेता हैं या बड़े एक ओहदे पे हैं जिनके पास पैसा है वो तो करा सकते हैं, तो क्या आम आदमी भी अगर ये परेशानी से जूझ रहा हो तो इसमें जाके इलाज करा सकता है? जितना एक परसेप्शन आता है कि ये टेक्नोलॉजी एक्सपेंसिव होगी, नहीं है। कारण ये है कि जैसे ये स्कल वगैरह आप बनाना चाहते हैं तो नियरली अबाउट 6 to 7,000 मान लीजिए स्कल का कॉस्ट पड़ता है, राइट? ओके। तो इस 6 to 7,000 में एक स्कल का अगर आप पेशेंट को खर्चा लग रहा है, वो 1 घंटा 2 घंटा अगर ऑपरेशन थिएटर का कॉस्ट कम हो रहा है, उसमें अगर 1-2 दिन का स्टे अगर कम हो रहा है, उतनी मेडिसिन अगर कम लग रही है, तो प्रोपोर्शनेटली आपकी कॉस्टिंग में जो सेविंग आ रही है बहुत ज्यादा है। प्लस जितना टाइम आपका कम लगेगा ऑपरेशन थिएटर में, आपको उतनी कम तकलीफ होगी, उतना जल्दी आप बैक टू वर्क जा पाएंगे और आपकी प्रोडक्टिविटी वापस जल्दी शुरू हो जाएगी। सो लुकिंग एट द लार्जर पिक्चर, इट इज नॉट एट ऑल एक्सपेंसिव टेक्नोलॉजी। इट्स नॉट एट ऑल एक्सपेंसिव। कोई एक्सपेंसिव टेक्नोलॉजी नहीं है। चलिए डॉक्टर साहब, ये तो बहुत बढ़िया चीज बताई और बहुत नई चीज थी, क्योंकि 3D प्रिंटिंग हमने तो नहीं सुनी थी, मैंने भी खुद नहीं सुनी थी। पहली बार आपसे ही बात हुई तो पता चला कि अच्छा 3D प्रिंटिंग हुई है और बहुत बड़ा केस भी आपने हैंडल किया है और इतने व्यस्त शेड्यूल से आपने टाइम निकाला, हमारे लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू। तो दोस्तों, देखा आपने, आज एक नई चीज पता चली। दांतों के बारे में तो हम बहुत सुनते हैं, फेस की सर्जरीज के बारे में, लेकिन 3D प्रिंटिंग बहुत ही नई चीज है, नई टेक्नोलॉजी है। और जैसा कि डॉक्टर साहब ने अभी बताया कि इतनी भी महंगी नहीं है कि आम आदमी इसका लाभ ना उठा पाए। अगर आपका भी कहीं किसी और का भी अगर जानने में एक्सीडेंट है तो आप इसको सजेस्ट भी कर सकते हैं, डॉक्टर्स के पास जाके सजेशन ले सकते हैं और पता चलेगा कि ये आपका जो फेस है वो एज इज जैसे था वैसा हो गया और आप वैसे ही खूबसूरत बने रहेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। नमस्कार।